सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, कैसे हो? तो एसके कार्स रिपेयर एंड नॉलेज में आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे 2021 का मॉडल जो कि न्यू डिजायर है, उसकी क्लच केबल जो कि मार्केट में अवेलेबल नहीं है, उसको कैसे चेंज किया जाएगा। एंड हम बताएंगे आपको उसमें कौन सी केबल लग सकती। सो दोस्तों, ये है न्यू मॉडल डिजायर जो कि अभी इसकी क्लच की वायर जो थी फ्रेंड्स वो टूट चुकी थी। एंड अभी फ्रेंड्स इसकी जो न्यू क्लच वायर है वो मार्केट में अवेलेबल नहीं है इतनी जल्दी, ऑर्डर पर ही अवेलेबल है। सो फ्रेंड्स, अब आज हम आपको बताएंगे कि इसमें कौन सी क्लच की वायर हम डाल सकते हैं, कौन सी गाड़ी की, एंड कैसे डाल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी मैंने इसमें अल्टो K10 की वायर डाल के देखी है, जो कि फ्रेंड्स ये पुरानी क्लच वायर है जो ये कि यहाँ से पीछे से टूटी हुई थी। सो एंड अभी हमने ये अल्टो K10 की क्लच वायर डाल के देखी है। सो फ्रेंड्स, थोड़ा सा डिजायर की क्लच वायर में एंड अल्टो K10 की क्लच वायर में थोड़ा सा डिफरेंस है। जो कि K10 की वायर है वो थोड़ी सी लॉन्ग है, लंबी है, उसकी जो एडजस्टमेंट है, क्लच एडजस्टमेंट नहीं हो पा रही है। सो अंदर से तो फुल ओके है, अंदर से तो हो चुकी है फुल। एंड फ्रेंड्स, ये क्लच पैडल की एडजस्टमेंट भी है, यहाँ से अगर थोड़ी बहुत अगर एडजस्टमेंट करनी हो तो यहाँ से हो जाती है। सो अभी हम नीचे से देखेंगे एडजस्टमेंट करके, एंड हम इसकी एडजस्टमेंट भी इसमें जो कि ये काफ़ी बड़ी है, लॉन्ग है। सो हम इसमें बताएंगे आपको कि कैसे इसको जुगाड़ करके कैसे भी करके हम इसको डाल सकते हैं एमरजेंसी में, अगर कहीं पर वायर ना मिले तो। सो फ्रेंड्स, थैंक यू। वीडियो को देखेंगे ध्यान से एंड देखते रहेंगे। सो फ्रेंड्स, ये क्लच वायर लॉन्ग होने की वजह से इसमें अभी हमने जो पुराने बेयरिंग होते हैं बाइक के या किसी भी चीज़ के हम डाल सकते हैं। यहाँ पे कुछ भी खाली जगह में यहाँ पे डाल दी। एंड फ्रेंड्स, हमें एडजस्टमेंट करने के लिए काफ़ी सारी जगह मिल जाती है वो। सो फ्रेंड्स, अभी हम एडजस्टमेंट करके देखेंगे। सो अभी हम कस रहे हैं, देख रहे हैं कस के। सो फ्रेंड्स, क्या रिजल्ट आता है आपके सामने है। सो फ्रेंड्स, एडजस्टमेंट हमारी हो चुकी है। अभी हम देखेंगे, क्लच पैडल चेक करेंगे कितने ठीक है या फिर नहीं। सो फ्रेंड्स, अभी भी देख लेना आप इतने एडजस्टमेंट करने के बाद भी। पर हाँ, ये हमारा क्लच पैडल जो है काम कर रहा है, फुल्ली ओके है, गियर भी डाल रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। वो देखो। सो इतना मतलब कि बड़ी है कि पीछे फालतू चीज़ यानी बेरिंग डालने के बाद भी स्पेस रह रही है, आगे एडजस्टमेंट तो फुल हो रही है। सो फ्रेंड्स, बट इमरजेंसी में हमारा काम चल सकता है, अच्छा हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, बैक की एंड फर्स्ट गियर लगाएंगे। फर्स्ट गियर लगाया एंड आगे देखो नमी दार है, नमी दार के बाद पक्का दिखा रहे यार। हाथ तो मिल की गलती जो कर पा रहे हैं नहीं चाहिए साढ़े साठ पे तो ओके है हमारा। सो गाइस, क्लच पैडल ओके है एंड अभी ट्राई मारेंगे। सो गाइस, फुल्ली काम कर रहे हैं। एंड वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब